हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल विद अ न्यू वीडियो आफ्टर अ लॉन्ग टाइम। और आज हम ये पीसी बिल्ड किया है। इसकी कॉस्टिंग जाती है 50,000 टू 55,000 के आसपास। इसमें अपन ने कंपोनेंट्स यूज किया है i5 का 12400F विद H610 का MSI का बोर्ड रहेगा विद 16GB रैम 512GB SSD के साथ। एंड इसमें अपन ने ग्राफिक कार्ड यूज किया है RTX का 5058GB हाइब्रिड का ग्राफिक कार्ड रहेगा विद अपन इसमें 3 फैंस का ये जेब्रॉनिक्स का कैबिनेट यूज किया है विद इसमें 550 वॉट 80+ ब्रॉन्ज का कूलर मास्टर SMPS रहेगा। ये टोटल पीसी बिल्ड की कॉस्टिंग जाती है 53,400 ऑल इंक्लूसिव GST के साथ। एंड आपको भी अगर घर बैठे ही ऑर्डर करना है तो हमारे यहाँ से कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है। आप घर बैठे भी हमको ऑर्डर दे सकते हो एंड ऑल ओवर इंडिया शिपिंग अवेलेबल है। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।